ये मिलता है शरबत है। हाँ, बहुत बढ़िया चीज़ है। बाल बच्चे पेट में हुए और उनकी देह सूजत हो, तबीयत सही ना हो, 2 तोला रोज पिए। सवेरे ना बोतल बना के धर दे, पकाए डालो पानी पकाओ ते मैसा करो का जौहर न जल जाए। ज़्यादा ना खौलाए, धीरे हाथ में यहाँ खौलाए कहीं है ना, पानी में बोतल बनाए दो सब। या मिठाई न डालो, शक्कर न डालो, जब धरा रहन दो, जब जितना पियो तब टाइम शक्कर डाल दो। शक्कर डाल से खटाई जाती है ना। बहुत बढ़िया चीज़ है, हाजमे वाली चीज़ है ये। और बड़ी खुशबू आवती है ना। दम वाला, खांसी वाला बलगम है जी, फसत होए बस यह पिए भैया। तब बलगम पतरा हुई के सब चाहे पाखाने डगर गिरे, चाहे जैसे गिर जाए। दस्तव आ सका ज़्यादा पी लो, दस्त आओ लेकिन बढ़िया, तो पाखाने सब बलगम गिर जाए। बलगम निकाले है पेट में। अभी का बोतल में हम धर ली बा, ढेर बनाए ली बा, 2-3 रोज पी ली बा। और जो शरबत ना बनाओ कभी का खोर के यहाँ यो गूदा चक्कू सब निकाल लो। गूदा तो चटनी बनाए दे, सदारी शक्कर चटनी बनाए दे, चटनी भी बन जाती है। यो जो गूदा है यो निकाल लो, यो निकाल लो गूदा, चटनी बनाए दो। 2 तरकीब है बनाओगी, चटनी भी बन सकती है, मीठी चटनी बनी। की दवाई के अंदर बड़ा मोट निकल, कीड़ा बहुत खा लेता। जहाँ जगह हो का बिया डाल दे, जामे होते बीका छगड़ी कम चलती है। हमरे खेत में कहियो जाम रहा गिरवा हुआ बाग में कहियो गिरवा, पता नहीं है कि नहीं। बहुत जल्दी गिराओ, लकड़ी बड़ी करारी होती, कोरे का गिराओ। जो शरबत बन जी है। हाँ, सब फूल रही ऐसे ऐसे हाथों में कर जाए, लकड़ी से न तो बढ़ाई दे, छूट जाए तो मोटी कपड़ा में है, जैसे मच्छरदानी की मैं छान ले, जैसे शरबत बनाए दे। जो चाहे पकाए ले, कहिए बनी है, पकाए दी है जाए, बढ़िया बन जाए, पक्का हुई है। कहिए दिन धरा रहा ना, खराब नहीं हो। फिर का पिया कैसे जी है? ऐसे पी लो, 2 तोला 3-4 तोला तक, जैसा मिजाज काबिल है। ये बच्चे हैं जिनका 2 तोला दे दो, 2 रुपया बस। और हम पर जो है 4 तोला पी लिए, ज़्यादा पी हो 10 तावे लगी तो है फसत ही है। पेट में नट्टी निकलना है, नट्टी खौसिया हो कर दो, ये निकल दो। बड़ी अच्छी दवा है ये। तो पुलिस से करे पड़ते, पुलिस में यहाँ रिपोर्ट दे जाए करे, पकड़ लिए तब पकड़ा जी। ये हमारा लड़कवा के बड़ा यहाँ लावा रहा है, पानी पर से भाग गया, लुधियाने से।